अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मुनीर अहमद। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल ओवैसी ऑटोज़। उम्मीद करता हूं ये वीडियो आपको पसंद आएगी। आज जो ये मैं टॉपिक बना रहा हूं ये सलेंसर के साउंड के ऊपर बना रहा हूं, जो काफ़ी व्यूवर कमेंट्स करते रहते हैं या सब्सक्राइबर कमेंट करते रहते हैं कि मोटर बाइक के सलेंसर के अंदर साउंड क्यों नहीं होता, उसका साउंड क्यों नहीं सही होता। तो आज इसी रिलेटेड हम टॉपिक बना रहे हैं और आपको स्टेप बाय स्टेप बताएंगे कि सलेंसर का जो साउंड होता है वो किस वजह से ख़राब होता है। सलेंसर से साउंड जो है वो अच्छा नहीं आता, उसके जो है वो दो वजूहत होते हैं। एक नंबर, अगर मोटरसाइकिल के इंजन में ज़्यादा शोर आएगा उस वजह से भी सलेंसर का साउंड नहीं होता, जैसे कि टैमक चेन ख़राब हो गई या बिगिन का आवाज़ सही नहीं हुआ या उसके जो है टेपर ढीले होंगे या उसके क्लच बक्से से आवाज़ आ रहा होगा और कैम के बुश ख़राब होंगे, तो उस वजह से भी जो है सलेंसर का साउंड सही नहीं आता। और दूसरी बात जो है वो आगे चलकर आपको बताऊंगा और आपको ये भी बताऊंगा कि आपकी बाइक के लिए कौन सा सलेंसर सही है साउंड के हवाले से। तो सबसे पहले, अगर आपके पास ये सलेंसर को परचेज़ करने के लिए पैसे हैं तो सबसे बेस्ट जो क्वालिटी है सलेंसर की, आपने इटलेस होंडा का जो है वो अपनी बाइक में इस्तेमाल करेंगे तो उसका साउंड बिल्कुल ही सही होगा। अगर आपके पास इतने पैसे नहीं है उसको परचेज़ करने के लिए, तकरीबन 2000-3000 का आ रहा है अब, उसके बाद आप उसमें जो सलेंसर लेके डाल सकते हैं वो क्राउन कंपनी का भी लेके डाल सकते हैं। क्राउन कंपनी का जो सलेंसर है वो भी बेस्ट है और मलेशिया का जो है वो भी बेस्ट है, लेकिन इसके से जो लोकल कंपनी आती है उसके सलेंसर में बिल्कुल ही साउंड सही नहीं होता। आपने जस्ट अगर अपनी बाइक का या सलेंसर का साउंड अच्छा चाहते हैं तो आपने अपनी बाइक के अंदर जो है वो सलेंसर इटलेस होंडा का जो है वो इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आपकी बाइक में इटलेस होंडा का सलेंसर लगा हुआ है फिर भी आपकी बाइक के सलेंसर का साउंड जो है वो बिल्कुल ही सही नहीं है, तो उसकी क्या वजह होती है वो आपको ऑलरेडी मैं बता देता हूँ। जो इसके नीचे एक सील लगी होती है सलेंसर वाली, वो आपने लाजमी चेक करनी होती है, वो भी मैं निकाल कर आपको चेक करा देता हूँ। ये जो आप सील देख रहे हैं, अगर ये सील सही नहीं होगी तो उस वजह से भी इस सलेंसर का जो है वो साउंड सही नहीं होता। तो आपने इस तरह इस सील को जो है वो निकाल लेना है। ये आप चेक कर सकते हैं, अगर ये जो सील है सलेंसर वाली ये सही नहीं होगी तो इस वजह से भी सलेंसर का जो साउंड है वो बिल्कुल ही बेकार आएगा, सलेंसर से जो है वो साउंड अच्छा नहीं आएगा। तो ये आप ऑलरेडी चेक कर सकते हैं, ये सील जो है यहाँ पे इसकी झरी लग गई है और यहाँ से जो है ये हवा जो है खारिज कर रहा है, तो इस वजह से सलेंसर का जो साउंड है वो बिल्कुल ही सही नहीं आ रहा। ये आप चेक कर सकते हैं। इस गाड़ी में जो सलेंसर है वो ओरिजिनल इटलेस होंडा का डाला गया है, पहले वाला जो था वो ख़राब हो गया था और उसके बाद इसी ने जो सलेंसर है ये इटलेस होंडा का डाला है। ये आप चेक कर सकते हैं, मैं आप ऑलरेडी आपको दिखा देता हूँ कैमरे से। ये आप देख सकते हैं, ये जो सलेंसर है ये इटलेस होंडा का है, ये बिल्कुल ही इसी ने जेन्युइन डलवाया है, फिर भी इसका जो है आवाज़ वो सही नहीं आ रहा। इसका जो मेन रीज़न था वो यही था कि इसकी जो सलेंसर वाली सील थी ये बिल्कुल ही ख़राब थी। काफ़ी दफ़ा ये सील भी चेंज की गई है फिर भी इसका साउंड सही नहीं था। तो आपने क्या करना है, सलेंसर को फिट करते वक्त ये आपने लाजमी चेक करना है कि ये जो है हेड के अंदर फिक्स बैठना चाहिए। अगर इससे ऊपर नीचे या साइड में लग गया, जैसे कि न्यू होता है तो फिक्स नहीं बैठता, उसको जो है थोड़ा टेढ़ा करना पड़ता है या उसको सीधा करना पड़ता है, ये आपने लाजमी ख्याल करना होता है, हेड में बिठा कर चेक करना होता है। तो उसी के बाद आपने इसी की जो है वो सील बिठानी है, वो भी मैं ऑलरेडी आपको बता देता हूँ। ये है इसकी सलेंसर की सील, ये आपने किस तरह फिट करनी है। ये जो सील है ऑलरेडी इसी तरह जो है अमूमन मैकेनिक क्या करते हैं इस तरह फिट करते हैं, लेकिन इसी की जो सील है वो इस तरह फिट नहीं होती, ये सील होती है इस तरह फिट, इस तरह आप फिट करके गाड़ी को स्टार्ट करोगे तो सलेंसर से जो है वो साउंड आउट क्लास का आएगा।
जो मेन रीज़न होते हैं सलेंसर के साउंड के वो यही होते हैं। तो उम्मीद करते हैं ये वीडियो आपको पसंद आएगी। ऑलरेडी मैं आपको ये फिट करके भी दिखा देता हूँ कि सलेंसर कैसे फिट किया जाता है और उसके अंदर सील कैसे बिठाई जाती है। ये तरीक़ेकार भी आपको सिखा देता हूँ ताकि आपको सलेंसर फिट करते वक्त ये परेशानी ना आए और सलेंसर का साउंड जो है वो बिल्कुल अच्छा रहे। तो अभी हम इसके अंदर जो है वो सलेंसर फिट करते हैं। ये सलेंसर का जो साइड है ये आपने अच्छे तरीके से चेक करनी है। ये हेड में जो है वो अच्छे तरीके से फिटा है। अगर इसके से जो है बैलेंस रह जाएगा या गैप रह जाएगा तो उससे थोड़ी थोड़ी हवा निकलती रहेगी, तो ये इस सलेंसर से जो साउंड है वो बिल्कुल ही अच्छा नहीं निकलेगा। जो सलेंसर का साउंड है वो इसी सील की वजह से भी ख़राब होता है। तो आपको मैं फिट करने का तरीका बता देता हूँ। आपने इस सलेंसर को निकाल देना है, फिर आपको जो सील फिट करनी है वो ये देख सकते हैं, एक जो है प्लेन साइड है और एक जो है गोल साइड है। गोल साइड जो है वो हेड की तरफ होती है। तो आपने जस्ट इसी तरह रख कर इसी को इसी तरह फिट करनी है। और आपने ये भी चेक करना है ये जो पट्टी है जो सलेंसर को ऊपर की तरफ दबाती है ये फिक्स बैठनी चाहिए इस कॉलर के ऊपर। अगर ये फिक्स नहीं बैठेगी, ऊपर नीचे रहेगी, तो इससे भी सलेंसर का जो साउंड है वो ख़राब हो जाएगा। तो ये फिट करने का तरीका होता है, मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया है। अब ये मैं नट जो है वो लगा कर आपको इस गाड़ी का साउंड भी चेक कराऊंगा। तो आप ये वीडियो लास्ट तक देखते रहें। काइंडली मेरी गुजारिश है, अगर मेरे इस चैनल पे न्यू व्यूवर आए हैं वो भी मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें। जो न्यू मैकेनिक आए हैं वो भी मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि आने वाली वीडियो का जो नोटिफिकेशन है वो सबसे पहले आप तक पहुंचे। आपने ये जो नट है ये आपने अच्छे तरीके से इस तरह टाइट कर देने हैं। आपने चेक ये लाजमी करना है कि ये पट्टी से ही बैठे और हेड में जो सलेंसर है ये फिक्स फिट हो। अगर आपकी मोटर बाइक का जो ये होल है हेड वाला, अगर ये सही नहीं होगा तो उस वजह से भी सलेंसर का जो साउंड है वो सही नहीं आएगा और साउंड बिल्कुल ही बेकार रहेगा। तो आपने ये जो भी मैंने आपको टिप्स या जिस चीज़ की पार्ट्स के हवाले से मैंने आपको बताया है ये सही होने चाहिए, उसके बाद इस सलेंसर का जो साउंड है वो सही रहेगा। ये आपने इस तरह अच्छे तरीके से टाइट कर देने हैं, जैसे कि ये मैं आपको करके दिखा रहा हूँ। ये आप चेक करें, इस सलेंसर का जो फिटिंग है वो बिल्कुल ही हेड के अंदर सही आ गई है। तो इसी तरह आपने फिट करके सलेंसर का जो साउंड है वो अच्छा बना सकते हैं। तो आपने ये नट टाइट करना है। नट टाइट करने के बाद फिर आपको मैं ये मोटरसाइकिल जो है ये स्टार्ट करके आपको इस सलेंसर का जो साउंड है वो चेक कराऊंगा। तो आप ये वीडियो लास्ट तक देखते रहें। ये सलेंसर जो है मैंने फिट कर दिया है। अब आपको मोटरसाइकिल स्टार्ट करके इसका साउंड चेक करा देता हूँ। तो आप देख सकते हैं ये आवाज़ कितना प्यारा हो गया है। आपको इंजन का जो है साउंड वो भी सुना देता हूँ साथ ही साथ। ये आप चेक कर सकते हैं इंजन का साउंड भी बिल्कुल ही प्यारा बन गया है। तो उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, साथ ही खड़े बेल आइकन के बटन को प्रेस कर दें ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँचे। इसी वीडियो के साथ
ओवैसी ऑटोज़ को दीजिए इजाज़त। मिलते रहेंगे किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।